फिर से मैं एक बार आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। देखिए, इलाहाबाद हाई कोर्ट, एआरओ और ग्रुप डी, तो इसमें टाइपिंग होगी। तो आप टाइपिंग कैसे पास करेंगे पहली बार में, तो ये हम बात करेंगे। और टाइपिंग से जुड़ी 5 बातें जो आपको अभी तक जाननी ज़रूरी हैं, क्योंकि टाइपिंग में बहुत सारी गलती होती हैं, वो गलती ना हो। और टाइपिंग में कितने मार्क मिलेंगे, कितने मार्क माना ज़रूरी है, और कितनी में से लाना ज़रूरी है, और कितनी की स्पीड की बात हुई थी, तो पूरी बात करेंगे इस वीडियो के अंतर्गत। अगर आपको वीडियो ख़राब लगे तो यहाँ से डिस्क्रिप्शन यानी कि वीडियो को कट कर सकते हो और नहीं देख सकते हो, ये आपकी मर्ज़ी है। चलिए बात करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे टाइपिंग के बारे में। देखिए, जब आपका नंबर आएगा तो इसमें क्या होगा कि टाइपिंग आप कैसे करोगे। तो जैसे यहाँ पे जाते हैं आप, पूरे जो डॉक्यूमेंट्स होंगे आप अपने डॉक्यूमेंट्स लेके जाएं ज़रूर अपने साथ। और डॉक्यूमेंट्स ले जाएं, जैसे हाई स्कूल की है, इंटर की मार्कशीट, और जो बहुत सारे होते हैं, आधार कार्ड भी, आईडी कोई भी जरूर लेके जाएं, फ़ोटो भी लेके जाएं। यानी कि पहले आपका क्या काम होगा, आप जैसे जाओगे टाइपिंग करने के लिए तो और डॉक्यूमेंट्स आपके वेरीफाई होंगे, ठीक है। आपको फिर टोकन नंबर दे दिया जाएगा कि आपका जैसे लैब होंगे, ऐसे एक लैब हो सकता है, 3 लैब हो सकते हैं, 4-5 लैब होंगे, तो आपको टोकन नंबर दे दिया जाएगा। इतना टोकन नंबर पर आपका नंबर आने वाला है। आपको टाइम मिलेगा, 15 मिनट मिलेंगे। टाइम आपके लिए 15 मिनट मिलेगा। लेकिन ऐसा होता है कि उसमें आपको 10 मिनट भी दे दी, 10 मिनट देके कोई पैराग्राफ देगा, मैं आपको दिखाऊंगा कि किस प्रकार से वो देती हैं और किस प्रकार से उसमें टाइपिंग कराती हैं, ये भी मैं दिखाऊंगा। तो आपको 10 मिनट भी दे सकता है। तो इस प्रकार से आपको टाइमिंग 15 मिनट मिलेगा इसमें। टाइमिंग इसको आपको 15 मिनट मिलने वाला है। तो देखिए, स्पीड के बारे में बात करें तो इसमें देखिए स्पीड मांगी थी 30। तो अगर आपकी 30 स्पीड है तो आपको टोटल अंक जो होंगे 50 अंक होंगे। टोटल अंक होंगे 50। 50 में से आपके लिए 17 अंक लाना, ये पासिंग मार्क हैं, आपको 17 तो कंफर्म लेके आना है, यानी 17 आपको लाने अनिवार्य हैं, ठीक है। अगर आपकी 30 स्पीड है तो 30 तो वैसे बहुत बच्चों की नहीं, किसी बच्चे की नहीं हो पाती है, वैसे बहुत 1-2 बच्चे की हो पाएगी। तो उसमें आपको 45 प्रेस नंबर मिलेंगे अगर आपकी 30 स्पीड है। अगर आपकी स्पीड 25 निकलती है तो आपके लिए कितने नंबर मिलेंगे, तो देखिए 25 होगी तो आपके लिए, आपकी स्पीड के बारे में बात करूँ, स्पीड अगर 25 प्लस निकाल रहे हो तो आपके लिए 40 प्लस में नंबर मिलेंगे, ठीक है। जैसे 20 भी होती है तो उसको 35 नंबर मिलते हैं। तो इस प्रकार से ये नंबर मिलते हैं आपके लिए। अगर 30 पूरी निकाल दिया तो उसको फुल में नंबर भी मिल जाएंगे। ऐसा भी होता है, 49 में मिल सकते हैं नंबर आपको, अगर स्पीड जिसकी स्पीड 30 होगी तो आपको इस प्रकार से ये नंबर मिलेंगे, ठीक है। आगे बात करते हैं। तो देखिए, जो जीरो वाले हैं, जैसे जिन्होंने टाइपिंग भी नहीं की तो उनके लिए मैं बता रहा हूँ। तो देखिए, जीरो वाले जो होंगे, टाइपिंग मास्टर ले सकते हो आप अपना टाइपिंग मास्टर। सबसे पहले आपको बात क्या है कि आपको उंगली रखनी आनी चाहिए। जिस जौन सा वर्ड आपको याद आए तुरंत उस उंगली से आपको क्लिक कर देनी है। तो आप हाई कोर्ट की अभी कॉपी ले सकते हो, हार्ड कॉपी होती है जहाँ पर, तो वहाँ से आप अपने डाउनलोड करके पैराग्राफ मिल जाएंगे आपको बहुत सारे, तो कर लेंगे। देखो पैराग्राफ मैं दिखा रहा हूँ आपके लिए। तो देखिए, इस प्रकार से मिलेगा आपको वहाँ पर, इस प्रकार से मिलेगा ये। तो इस प्रकार से ये मिलेंगे आपको। तो यहाँ से आपको बता दिया जाएगा कि इसमें किस प्रकार से लिखा हुआ है। जैसे पहली लाइन इस प्रकार से लिखी हुई है तो आपको ऐसे ही लिखना है। देखिए, यहाँ पर ये कॉमा लग रहा है तो ये कॉमा लगाना है, यहाँ पर भी ये लग रहा है तो ऐसा ही कॉमा लगाना है। जैसे पूरी जिस प्रकार से पूरी लाइन लिखी हुई है इसी प्रकार से आपको पूरी लाइन लिखनी है यहाँ पर। और यहाँ पर इसमें जो कोष्टक है तो आपको कोष्टक ही देना है। अगर आपको कोष्टक नहीं दिया तो ये आपकी गलती मानी जाएगी, ठीक है। ऐसे 1 बाई 1 पॉइंट लगा के जिस प्रकार से ये पूरा पैराग्राफ लिखा है, ये जो पिछली बार टाइपिंग हुई थी तो इस प्रकार से ये दिया गया था। ऐसे बहुत सारे आप हाई कोर्ट की कॉपी हैं कि बहुत सारी से, तो आप डाउनलोड भी कर सकते हो उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर, ये आपको मिल जाएंगी। क्योंकि ऐसा देखा गया है कि जो इस प्रकार से जो ये होती हैं पैराग्राफ होती हैं तो बहुत सारे इसमें जो वर्ड होती हैं तो ओल्ड ही ले ली जाती हैं, ठीक है। इसमें से बहुत सारे वर्ड आपको मिल जाएंगे। तो इस प्रकार से आपने ये टाइपिंग में प्रैक्टिस की होगी तो आपको वहाँ पर भी मिल जाएंगे बहुत सारे वर्ड, तो आपको ऑटोमेटिकली आपका दिमाग सही काम करने लगा। सबसे पहले मैं बात करूँ यहाँ पर, तो सबसे पहले बात करूँ यहाँ पर कि आप वहाँ पर देने जाओगे तो सबसे पहली नंबर बात ये है कि आप बिल्कुल रिलैक्स होकर बैठें, बिल्कुल ही रिलैक्स होकर। ये नहीं कि मेरी स्पीड 30 ही निकलनी चाहिए, मेरी स्पीड 30 ही निकलनी चाहिए, नहीं। आप 25 प्लस निकाल सकते हैं स्पीड, लेकिन आराम से बैठ के कीजिए। बिल्कुल आपको कोई भी किसी प्रकार की डिस्टर्ब ना हो, आराम से। ये नहीं कि आपको पूरा पैराग्राफ दे दिया कि मुझे पूरा ही हल करना है, ऐसा नहीं होता है। आपको उसमें से आपने थोड़ा सा रह गया तब भी आपको कोई बात नहीं, प्रॉफिट में जाओगे। बट क्या हो, उसमें कोई भी गलती ना हो, काम कम हो लेकिन उसमें कोई भी गलती ना हो, ये आपको माने रखता है। अगर वहाँ पर गलती क्या किया आपने, पूरा पैराग्राफ तो कर दिया जो दिया हुआ था, बट उसमें बहुत सारी गलतियाँ कर गई आप जल्दबाजी में। तो आप कोई भी जल्दबाजी ना करें, उसमें जो टाइपिंग करें बिल्कुल ही आप माइंड को रिलैक्स करके बैठें। और पूरा ये नहीं कि आपको पूरा ही करें, तो जिसमें पैराग्राफ हो कोई भी गलती ना करें। आपको ज़्यादातर ध्यान रखना है कोई भी आपको गलती नहीं करनी होगी। तो इस प्रकार से ये आप उसमें पास हो जाओगे। और इस प्रकार से कोई भी वीडियो और होगी मैं आपके लिए लेके आऊँगा, अपलोड कराऊँगा। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। थैंक यू।